बच्चे को अगर बार बार जुकाम, खांसी या सर्दी की समस्या होती है तो अपने बच्चे को आप रात में सोने से पहले जब दूध पिलाते हो तो उस दूध को पहले अदरक में बॉईल कर लो। उसके बाद जब वो ठंडा हो जाए, हल्का गुनगुना रह जाए, तब उसमें थोड़ी सी हल्दी मिला के अपने बच्चे को पिला दो। इससे आपके बच्चे का इम्यून सिस्टम मजबूत होगा। दूसरा, अपने बच्चे को डेली विटामिन सी की चीज़ें दो। इसमें आप मौसमी का जूस पिला सकते हैं। जूस नहीं पिला सकते तो डेली एक आंवला पिला सकते हैं अपने बच्चे को। और तीसरा, ड्राई फ्रूट्स अपने बच्चे को भिगोकर बिल्कुल भी नहीं देने हैं सर्दियों में। अपने बच्चे को ऐसे ही सुबह के टाइम आप बादाम या अखरोट खिला सकते हैं। इससे ये सारे चीज़ें ऐसी हैं जिससे आपके बच्चे का इम्यून सिस्टम मजबूत होगा और रोगों से लड़ने की क्षमता आपके बच्चे में भरपूर होगी और आपका बच्चा बीमार नहीं पड़ेगा।